मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ। موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کیا کہا کہ تمہارے رب نے تمہارے سامنے یہ اظہار کیا ہے، اعلان کیا ہے میرے ذریعے سے، تورات کے ذریعے سے، کہ اگر تم نے شکر کیا، کتنی بڑی نعمتیں اللہ نے بنی اسرائیل پر کی تھی نا، کیسے عذاب سے ان کو نکالا، کیسے فرعون کو غرق کیا ان کی نظروں کے سامنے۔ اسباب کی دنیا میں بنی اسرائیل کے نجات کی کوئی صورت ممکن نہیں تھی، وہ ظلم کی چکی میں پستے رہتے، کیسا اللہ نے ان کو بچایا۔ تو اللہ نے کیا اعلان کیا تھا، اگر تم نے شکر کیا، لَأَزِيدَنَّكُمْ، میں نعمتوں میں اور اضافہ کروں گا، تمہیں زمین کی خلافت دوں گا، حکومت دوں گا، مادی ترقی بھی دوں گا اور روحانی ترقی بھی دوں گا۔ اور اللہ نے پہلے سے اعلان کر دیا تھا، وَلَئِن كَفَرْتُمْ، اگر تم نے ناشکری کی، اِنَّ عَذَابِي لَشَدِید، تو میرا عذاب بہت سخت ہے۔ تو بنی اسرائیل نے جب شکر کیا، اللہ نے ان کو حکومت بھی دی، جب ناشکری کی تو دنیا کے سامنے نتیجہ ہے کہ اللہ نے ان سے روحانی اقتدار چھین کر بنی اسماعیل کے حوالے کر دیا۔ اور موسیٰ علیہ السلام نے یہ بھی کہا، وَقَالَ مُوسَى، موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل سے کہا تھا، اِن تَكْفُرُوا أَنْتُمْ، اگر تم ناشکری کرو گے اور جو لوگ بھی زمین میں ہیں سب کے سب ناشکرے بن جائیں تو کیا ہوگا، فَإِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ حَمِيدٌ، اللہ تو غنی ہے، اس کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، وہ پہلے بھی قابل تعریف تھا، تمہاری ناشکری کرنے سے اس کی تعریف میں کوئی کمی نہیں آئے گی۔ کیا مطلب، میں جو تمہیں شکر کا حکم دے رہا ہوں یہ تمہارے فائدے کے لیے دے رہا ہوں، اللہ کے فائدے کے لیے نہیں دے رہا۔ تو جس چیز میں انسان کا اپنا فائدہ ہوتا ہے اس کو تو اس پہ تو بڑا حریص ہوتا ہے وہ۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان کو پچھلی امتوں کے واقعات بھی سنائے، چونکہ پچھلے رکوع میں ہے نا کہ ہم نے موسیٰ سے کہا کہ ذکرہم بھی ایام اللہ، ایام اللہ قرآن کی اصطلاح میں پچھلی امتوں کے واقعات کو کہتے ہیں۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے پچھلی امتوں کے واقعات بھی سنائے تھے اور کیا کہا تھا، اَلَمْ يَأْتِكُمْ نَبَأُ الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ، اے بنی اسرائیل، کیا تمہارے پاس پچھلی قوموں کی خبریں نہیں آئی ہیں، قوم نوح وعاد وثمود، قوم نوح اور قوم عاد اور قوم ثمود، والذین من بعدہم، اور ان کے بعد بھی بہت ساری قومیں آئیں، لا يعلمهم الا اللہ، جن کو نہیں جانتا مگر اللہ، پوری تفصیل اللہ کے پاس ہے، لیکن سب میں ایک چیز مشترک تھی، وہ کیا، جاءتهم رسلهم بالبینات، ان کے پیغمبر ان کے پاس واضح دلائل کے ساتھ آئے، فردوا ایدیہم فی افواہہم، بجائے پیغمبروں کی بات سننے کے کہ چلو ایمان نہ لے کر آتے لیکن سنتے تو رہتے نا، پیغمبروں کی بات سننے سے ہی انکار کر دیا اور اپنے ہاتھوں کو پیغمبروں کے چہروں پہ رکھ کے ان کے منہ کو بند کرنے کی کوشش کرتے تھے کہ ہم نے آپ کی بات سننی نہیں ہے۔ وقالو، اور کیا کہتے تھے، انا کفرنا بما ارسلتم به، ہم اس دعوت کا انکار کرتے ہیں جس کے ذریعے آپ کو بھیجا گیا ہے، جس کو دے کے آپ کو بھیجا گیا ہے، ہم نہیں مانتے اس کو، وانا لفی شک مما تدعوننا الیہ مریب، اور جس دعوت کی طرف آپ ہمیں بلا رہے ہیں ہم اس سے شک میں پڑے ہوئے ہیں، ہمیں اس کا یقین ہی نہیں ہے۔ قالت رسلہم، پیغمبروں نے کیسا پیارا جواب دیا کہ تم ہماری مخالفت میں خدا کا انکار کر رہے ہو، ہم ایک خدا کی بات کر رہے ہیں، تم ان بتوں کو پوج رہے ہو، تو ہماری مخالفت میں، ہماری دشمنی میں کر کیا رہے ہو، نتیجہ کیا نکل رہا ہے۔ اس کی مثال ایسے ہے جیسے ایک آدمی آئے اور آپ سے کہے کہ تم اپنے باپ کی اطاعت کیا کرو، اپنی ماں کی خدمت کیا کرو، آپ دشمنی میں آ کے اپنے ماں باپ کو برا بھلا کہنا شروع کر دیں، تو وہ شخص جواب میں کیا کہے گا کہ یار تو میری دشمنی میں اپنے ماں باپ کے حقوق ضائع کر رہا ہے، یعنی میں تجھے اپنی طرف تھوڑی بلا رہا ہوں، میں تو تجھے تیرے ہی تو ماں باپ ہیں نا، ان کے تجھی پر تو احسانات ہیں۔ تو جو پیغمبر تھے انہوں نے بھی یہی طرز اختیار کیا، انہوں نے کہا فی اللہ شکن، اس خدا میں شک کر رہے ہو، یعنی لیبل تو یہ لگا رہے ہو کہ ہم پیغمبروں کو نہیں مانتے، رزلٹ کیا نکل رہا ہے، خدا کے منکر بن رہے ہو تم، تو کیا اس خدا میں تم شک کر رہے ہو، فاطر السماوات والارض، جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، یہ خود بخود تھوڑی بنے ہیں، کوئی تو کریٹر ہے نا جس نے بنایا، تو اتنی بڑی ذات کا تم انکار کر رہے ہو، یدعوکم، اور وہ ذات صرف پاورفل نہیں ہے، کریٹر نہیں ہے، بلکہ وہ تمہیں تمہارے فائدے کے لیے دین کی طرف بلا رہا ہے، وہ اللہ،
वो क्यों तुम्हें बुला रहा है? यदउकुम, वो तुम्हें हमारे जरिए से दावत दे रहा है। क्यों? लियगफिर लकुम मिन ज़ुनूबिकुम, ताकि तुमसे जो गुनाह हो चुके हैं वो माफ कर दे। कुफर की हालत में बड़े बड़े जराइम करते आए हो, कितनों ने जिना किया होगा, कितनों ने चोरियां की होंगी, कितनों ने दिल दुखाया होगा, कत्ल किए होंगे, वो तुम्हें बुला रहा है, आओ ईमान ले आओ, तौहीद ले आओ, पिछला जो शिर्क का गुनाह है वो भी माफ करूंगा, सारे गुनाह माफ कर दूंगा। तो इतनी बड़ी ऑफर और पेशकश उसकी तरफ से है, तो उस खुदा के तुम इनकार कर रहे हो। वयुअखिरकुम इला अजलिम मुसम्मा, और तुम्हें एक खास वक्त तक वो मोहलत भी देने के लिए तैयार है, यानी आफियत के साथ। अगर तुम उस अल्लाह की तरफ आ जाते हो तो वो अजाब भी जो जिस अजाब का वादा किया जा रहा है वो अजाब भी मुअख्खर हो जाएगा। तो एक खास वक्त तक तुम्हें अल्लाह जिंदगी भी देगा। ये सारे तुम्हारे फायदे की बातें हैं, तो उस जात का तुम कैसे इनकार कर रहे हो? लेकिन जवाब में क्या कहने लगे? कालू इन अंतुम इल्ला बशरुम मिसलुना, नहीं हो तुम मगर हमारी तरह के इंसान। कैसे जिद्दी थे देखें, हरधर्म लोग थे। एक आदमी कह रहे हैं आप अपने अब्बा की ख्याल किया करो, अपनी माँ की खिदमत किया करो, आप उसको बजाय उसकी दावत को मानने के आप कह रहे हो तू तो मेरी तरह का आदमी है। तो भाई आपकी तरह का है या नहीं है, बात तो सही कर रहा है ना। तो फिर बजाय इसके कि वो अल्लाह की तरफ पैगंबर लेकर जा रहे हैं, वो कह रहे हैं वो खुदा जो है जो तुम पर इतना मेहरबान है, जिसने आसमानों को बनाया, हमारी मुखालफत में उसका इनकार कर रहे हो। लेकिन जिद्दी लोग जवाब क्या कह रहे हैं? क्या आप हमारी तरह के इंसान हो? यानी फिर वही बात घुमा के वहीं लेकर आ रहे हैं। तुरीदूना अन तसुद्दूना, और फिर नीयत पे भी शुबा कर रहे हैं, कह रहे हैं एक तो आप हमारी तरह के इंसान हो, गोया इंसान पैगंबर नहीं हो सकता, नंबर दो आपका बुनियादी मकसद क्या है? आप हमें हमारे बाप दादा के दीन से रोकना चाहते हो, यानी आपकी नीयतें भी ठीक नहीं, हमारा कल्चर चेंज करने के लिए आए हो, लेवल आपने तौहीद का और हक का लगा दिया, मकसद है हमारा पूरा कल्चर चेंज कर देना। फातूना बिसुल्तान मुबीन, लिहाजा कोई वाज़े सुल्तान दलील लेकर आओ। यहाँ दलील से मुराद थी अकली दलाइल तो दे दिए ना पैगम्बरों ने, एक वाज़े मोजज़ा लेकर आओ। क़ालत लहुम रुसुलुहुम, पैगम्बरों ने जवाब में कहा इन नहनु इल्ला बशरुम मिस्लुकुम, वाकई नहीं है हम मगर तुम्हारी तरह के इंसान। हमने कब दावा किया कि हम कोई फरिश्ते या नूर की बनी हुई मखलूक है? हम तुम्हारी तरह के इंसान ही हैं। दावत को देखो, हम क्या दावत दे रहे हैं तुम्हें, बात को देखो। वलाकिन्नल्लाह यमुन्नु अला मन यशाउ मिन इबादिही, लेकिन अल्लाह अपने बंदों में जिस पर चाहता है एहसान कर देता है, यानी उसको पैगम्बर बना देता है। तो अल्लाह ने अपनी मर्जी से हमें इंसान होने के बावजूद पैगम्बर बना दिया, तो इसमें कौन सी अचंभे की बात है? रहा यह कि वाज़े मुजज़ा लेकर आओ, तो भाई हम खुदा थोड़ी है, हम तो बशर हैं, इंसान हैं, हम थोड़ी कोई खवारिख आदत के तौर पे कोई काम कर सकते हैं। वमा कान लना, हमारे बस में नहीं है अन्नातियकुम बिसुल्तानिन, के हम तुम्हारे पास कोई वाज़े मोजज़ा लेकर आ जाएं, इल्ला बिइज़्निल्लाह, मगर अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह चाहेगा तो कोई मोजज़ा भी दिखा देगा। वअलल्लाहि फलियतवक्कलिल मुमिनून, और जो तुम जिस किस्म की बातें कर रहे हो उस पर जो हमें तकलीफ हो रही है, तो उसके बारे में हम ये कहते हैं कि ईमान वाले को अल्लाह ही पर एतमाद करना चाहिए, तो हम भी अल्लाह ही पर तवक्कुल कर रहे हैं कि वो हमें तुम्हारे शर से बचाएगा। फिर अपने आप को पैगंबर मोटिवेट करते थे। देखें इंसान को जैसे ज़रूरत है कोई दूसरा उसको मोटिवेट करे ना, हौसला अफजाई करे, बाज़ दफ़ा इंसान खुद भी अपनी हौसला अफजाई करता है। तो ये पैगंबरों को इतनी मुखालफत होती थी कि फिर ये खुद अपनी हौसला अफजाई करते थे, और कैसे अपने आप को यानी मोटिवेट करते थे, बरंगेख्ता करते थे सब्र पर। कैसे? वमा लना अल्लाह न तवक्कल अलल्लाह, तो हमें क्या हो गया कि हम अल्लाह पर तवक्कुल न करें। वक़द हदाना सुबूलना, और उसने हमें हमारे रास्ते दिखा दिए। हमारे रास्ते का मतलब वो रास्ते जो हमारे फ़ायदे के हैं, जिन तरीक़ों पे चल के हम दुनिया और आखिरत में कामयाबियां हासिल कर सकते हैं, तो उसने वो सारे रास्ते हमें बता दिए। यानी इससे मुराद है शरीयत के बहुत सारे अहकाम के उन पर चल कर हम, असल जो सिरात मुस्तकीम है वो तो एक ही है ना, तो उसको एक भी कहा जाता है मुतअद्दिद भी। अहकाम के लिहाज से वो मुतअद्दिद है, बहुत सारे शरीयत के अहकाम हैं, लेकिन इस लिहाज से वो एक है कि अल्लाह की रज़ा का रास्ता। तो अल्लाह की रज़ा का रास्ता, जो भी अल्लाह की रज़ा का रास्ता होगा ना, वो इस मफहूम के लिहाज से एक ही होगा कि हर वो रास्ता जो जिस पे चल के अल्लाह की रज़ा हासिल होती है, और इस लिहाज से वो मुतअद्दिद है कि शरीयत के जो अहकाम हैं, नमाज पढ़ो, ज़कात दो, रोज़ा रखो, इस लिहाज से उनको मुतअद्दिद कहा गया। यानी मानवी एतबार से वो एक ही है कि सबका मकसद ये है कि अल्लाह की रज़ा हासिल की जाए, और तकसीम के लिहाज से वो मुतअद्दिद रास्ते हैं। वक़द हदाना सुबुलना, उसने हमें हमारे रास्ते यानी हमारे फ़ायदे के रास्ते भी दिखा दिए। वलनसबिरन्ना अला मा आदैतुमूना,
और तुम जो हमें तकलीफें पहुंचा रहे हो, तुम अगर ये समझते हो कि इसकी वजह से हम दावत से पीछे हट जाएंगे तो ये तुम्हारी भूल है। हम ज़रूर भी ज़रूर सबर करेंगे उन मुसीबतों पे जो तुम हमें, जो तकलीफें हमें दे रहे हो। क्यों? वअलल्लाहि फलयतवक्कलिल मुतवक्किलून, क्योंकि तवक्कुल करने वालों को चाहिए अल्लाह ही पे तवक्कुल करें। जब अल्लाह ने हमारे जिम्मे एक ड्यूटी लगाई है तो अब हम इसकी फिक्र नहीं करेंगे कि तुम उसको मानते हो या नहीं मानते, तुम हमें हम पर तंज करते हो, ताने देते हो, इन बहसों में हम नहीं पड़ेंगे। तो इसका मकसद ये था कि पैगंबर उनको मायूस करना चाहते थे कि हम पीछे नहीं हटेंगे, लिहाजा तुम ही मान जाओ, इसी में तुम्हारी खैर है। ये हमारा रुकू भी अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गया। मुख्तसर इल्मी नुकात बयान करके मैं आगे चलता हूँ। वही ताज़ा रब्बुकुम लइन शकरतुम, पहली बात तो शुक्र की फजीलत हमें पता चली कि शुक्र करने से नेमतें बढ़ती हैं, ना शुक्री करने से नेमतें घटती हैं। शुक्र में यह भी है कि आप नेमत के वजूद का एतराफ़ करें, उस नेमत को गलत इस्तेमाल ना करें, ज़ाया ना करें, और उसकी नस्बत अल्लाह की तरफ किया करें, और वह नेमतें इस्तेमाल करके गुनाह ना करें, गुनाहों से बचें। ये सारे शुक्र के तकाज़े हैं। दूसरी बात, हमें अल्लाह का गनी होना पता चला कि शुक्र करने से हमारा ही फ़ायदा है, अल्लाह का कोई फ़ायदा नहीं है। पिछली उम्मतों का ढीठपना पता चला कि पैगंबर जब दावत देते थे उनके मुंह पे हाथ रख के उनकी बात सुनने से इनकार कर दिया करते थे। और जैसे सूरह नूह में आता है ना कि नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह मैंने जब भी अपनी कौम को दीन की दावत दी तो ये अपनी कानों में उंगलियाँ ठोस लिया करते थे ताकि दावत सुनने ही को ना मिले। और एक बात ये भी पता चली कि जो फातिर समावाती वल अर्ध है उसमें शक की गुंजाइश नहीं है। आज जो मुलहिद लोग हैं, एथियस लोग हैं, वो खुदा के वजूद ही के मुनकिर हैं, तो उनको भी आप ये आयत कह सकते हैं, अफिल्ला ही शक्कुन फातिर समावाती वल अर्ध, यार जिसने आसमानों और ज़मीनों को बनाया उसके उसमें शक करते हो। यानी इसकी मिसाल ऐसे है जैसे किसी मैकेनिक ने कोई गाड़ी बनाई, अब आप कहें ये गाड़ी खुद बखुद बनी है, तो अगला क्या कहेगा, यार इस गाड़ी के बनाने वाले में तुम शक करते हो, उसका उसके इनकार कर रहे हो, इतनी अजीब व गरीब चीज़ खुद से कैसे बन गई। तो यही अंदाज पैगंबरों का है कि गाड़ी तो एक छोटी सी चीज़ है, पूरी इस कायनात को सजा दिया जिस ज़ात ने, उसके वजूद के तुम मुनकिर हो रहे हो, ये कैसे बन सकती है खुद बखुद। तो ये इल्हाद और जो एथियस लोग हैं उनके लिए भी ये आयत बहुत बड़ी ज़बरदस्त आयत है, बहुत मजबूत दलील है ये खुदा के वजूद पर। और इसमें हमें यह भी पता चलता है कि बशरियत और रिसालत एक दूसरे के मुनाफी नहीं है। ये मज़मून कुरान में मुतअद्दिद बार है। आज बहुत से लोग कहते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर थे, बशर नहीं थे। बार बार ये ताना पैगंबरों को दिया गया है कि आप बशर नहीं हैं, तो पैगंबरों ने कभी भी ये नहीं कहा कि हम बशर नहीं हैं, हमेशा ये कहा कि हम तुम्हारी तरह के बशर हैं। लेकिन एक बशर जिस पर अल्लाह ने एहसान करके नबी बना दिया, और एक बशर जिसको नबूवत नहीं मिलती। तो बशरियत, इंसान होना, और नबूवत, ये दोनों एक दूसरे के मुआरिज़ नहीं हैं। और ये भी पता चला कि उन्होंने कहा कि हम कोई मोजज़ा ला नहीं सकते जब तक अल्लाह का हुक्म ना हो। तो मोजज़े का इख्तियार पैगंबर के पास नहीं होता, अल्लाह के पास होता है। पैगंबर को ये अल्लाह ने ताकत नहीं दी है कि वो असबाब से हट के कोई काम कर ले जिसकी कोई लॉजिक ही ना बनती हो। ये ताकतें अल्लाह के पास हैं। और तवक्कुल की भी फजीलत मालूम हुई कि हमें एतमाद किस पर करना है, अल्लाह पर।